ನೋಡ ನೋಡುತ್ತಿದ್ದಂತೆ ವಿಮಾನ ಬ್ಲಾಸ್ಟ್ ಆಯಿತು ಪ್ರಯಾಣಿಕರನ್ನ ರಕ್ಷಿಸುವ ಪ್ರಯತ್ನ ನಾವು ಮಾಡಿದ್ರೆ ರಿಪಬ್ಲಿಕ್ ಮುಂದೆ ದುರಂತದ ಕಥೆಯನ್ನು ಬಿಚ್ಚಿಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಸ್ಥಳೀಯರು ಪೈಲಟ್ ನಿರ್ಣಯವನ್ನ ಪ್ರತ್ಯಕ್ಷದರ್ಶಿಗಳು ಶ್ಲಾಘಿಸಿದ್ದಾರೆ

ए, ए, दस पंद्रह फुट ऊपर ही होगा प्लेन वहां से सीधा जा रहा था तो हमको लगा यहाँ से दौड़े सब यहाँ के लोग सीधे भागे यहाँ से दौड़ के नीचे उतरे तब तक प्लेन वो आगे जो चिमनी उसी लगी है वहां से टकराया टकराने के बाद वो प्ले, वो हॉस्टल पे गिर चुका था और जोर से धड़ाका हुआ था बहुत जोर से पिछले इतना नीचे देखा वो फ्लाइट हाँ हाँ दस फुट नीचे थे पहला बार देख रहे हैं तो पहली पहली आपको क्या लगा वो देखने के बाद सब भागने लगे गिरने की अपना आशंका हो गई क्योंकि लास्ट में इस यहाँ से भी किसी पेड़ से या कुछ टकरा तो प्लेन भी पूरा यूं हो रहा था और गिरने के बाद कैसा था यहाँ पे सिचुएशन लास्ट हुआ था बहुत जोर से लास्ट हुआ तो लोग भागने लगे थे बहुत जोर से धूप और वो स्मोक स्मोक बहुत भयंकर हुआ था बहुत जोर से प्लेन में ऐसा हुआ था कि ऐसा गर्मी की मतलब यहाँ तक की आवाज भी घर मुरा हिल गया था इतनी जोर से आवाज आई थी अंदर में वो ब्लास्ट होने के बाद कुछ टूट गया ऐसा कुछ हुआ तो ब्लास्ट हुआ था हिल हुआ, हुआ जाया था कि आ, हिल की धरती गई जैसा हुआ और ये श्वास लेने का कुछ प्रॉब्लम हो ये गया ये तो कुछ नहीं क्योंकि खुली हुई जगह थी ना नुँ। सब स्मोक ऊपर ही चला गया था मतलब पायलट की एक अच्छी चीज है क्योंकि उसने मतलब खाली जगह पे जाके गिरा नहीं तो उससे आगे जाता तो बारह सौ हॉस्पिटल में गिरता तो और ज्यादा कैजुअलिटी हो सकती थी ये रेनका अभी सेफ लगता है क्या आपको नहीं सेफ तो ऐसा नहीं है मतलब पहली बार ऐसा हुआ है मतलब ज्यादातर ऐसा होता नहीं है पर वो बिल्डिंग है जो फोर्थ फ्लोर तक बनी हुई है जो है नहीं तो अभी परमिशन जैसे कि एयरपोर्ट के पास थ्री फ्लोर तक की होती है इस बार क्यों इन लोगों को फोर्थ फ्लोर तक की दी पता नहीं इसकी वजह से भी आस्था हुआ हो आप कब से यहाँ पे हो भाई मेरा जन्म ही पहला बार ऐसा हुआ तीस साल मैंने अपने जन्म पहली बार ऐसा देखा है ವಿಮಾನ ಓಡಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಂತಹ ಪೈಲಟ್ ತೆಗೆದುಕೊಂಡಂತ ನಿರ್ಣಯ ಸರಿಯಾಗಿತ್ತು ಆದರೆ ಒಂದು ವೇಳೆ ಹಿಂದೆ ಮುಂದೆ ಆಗಿದ್ರೆ ಖಂಡಿತವಾಗಿಯೂ ಸಾವಿರಾರು ಜನ ಸಾವಾಗ್ತಿತ್ತು ಅಂತ ಈ ಮನೆಯಲ್ಲಿರುವಂತಹ ವ್ಯಕ್ತಿ ಹೇಳಿರುವಂತದ್ದು ಎದುರುಗಡೆ ಬಿಲ್ಡಿಂಗ್ ನಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತ ಅಷ್ಟು ಜನ ಮೇಲ್ಗಡೆ ಇದ್ದರು ಕೆಳಗಡೆ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ಆದರೆ ನೋಡ ನೋಡ್ತಿದ್ದಂತೆ ವಿಮಾನ ಬ್ಲಾಸ್ಟ್ ಆಯಿತು ಪ್ರಯಾಣಿಕರನ್ನ ರಕ್ಷಿಸುವ ಪ್ರಯತ್ನ ನಾವು ಮಾಡಿದ್ರೆ ರಿಪಬ್ಲಿಕ್ನಿಂದ ದುರಂತದ ಕಥೆಯನ್ನು ಬಿಚ್ಚಿಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಸ್ಥಳೀಯ ಪೈಲಟ್ ನಿರ್ಣಯವನ್ನ ನೋಡೋಣ ದರ್ಶಿಗಳು ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ ವಿಮಾನ ಬಿದ್ದ ಸ್ಥಳದಿಂದ ಕೇವಲ ಮೂವತ್ತು ಮೀಟರ್ ದೂರದಲ್ಲಿ ಇದ್ದೇವೆ ನಾನು ನಿಮಗೆ ಈಗಾಗಲೇ ಬೆಂಡ್ ಆಗಿರುವಂತಹ ಕಬ್ಬಿಣದ ಪೋಲ್ ಏನ್ ತೋರಿಸಿದೆ ಅದರ ಮುಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ವಿಮಾನವಿದ್ರೆ ಅದರ ಹಿಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ವಿಮಾನ ಅಲ್ಲಿರುವಂತಹ ಮೇಲ್ಗಡೆ ನಾವು ನಿಂತು ಮನೆಗಳಲ್ಲಿ ತೋರಿಸುವಂತಹ ಜನರನ್ನ ಮಾತಾಡಿಸುತ್ತೇನೆ ಇನ್ಸಿಡೆಂಟ್ ಹುಬ್ಬ ಕಾಪೇತ ಅಚಾನಿ ಮತ್ತೆ ಮತ್ತೆ ಜೈಸಿ ಆ ದೊಡ್ಡ एक दस पंद्रह फुट ऊपर ही होगा प्लेन हाँ। वहां से सीधा जा रहा था तो हमको लगा यहाँ से दौड़े यहाँ के लोग सीधे भागे यहाँ से दौड़ के नीचे उतरे तब तक प्लेन वो आगे जो चिमनी उसी लगी है वहां से टकराया टकराने के बाद वो प्ले, वो हॉस्टेल पे गिर चुका था और जोर से धड़ाका हुआ था बहुत जोर से पिछले इतना नीचे देखा वो फ्लाइट हाँ हाँ दस फुट नीचे थे पहला बार देख रहा है तो पहली बार पहली बार आपको क्या लगा वो देखने के बाद सब भागने लगे गिरने की अपना आशंका हो गई क्योंकि लास्ट में इस यहाँ से भी किसी पेड़ से या कुछ टकरा है तो प्लेन पूरा यूं हो रहा था और वो गिरने के बाद कैसा था यहाँ ब्लास्ट हुआ था बहुत जोर से ब्लास्ट हुआ तो लोग भागने लगे थे बहुत जोर से धूप और वो स्मोक स्मोक बहुत भयंकर हुआ था बहुत जोर से प्लेन में ऐसा हुआ था कि जैसे गर्मी की मतलब यहाँ तक की आवाज भी घर मुरा हिल गया था इतनी जोर से आवाज आई अंदर में वो ब्लास्ट होने के बाद कुछ टूट गया ऐसा हुआ ब्लास्ट हुआ था, हिल हुआ, हुआ था कि और ये श्वास लेने का कुछ, हो गया? नहीं था। कुछ नहीं क्योंकि कुछ खुली हुई जगह थी चला गया था मतलब पायलट की एक अच्छी चीज है क्योंकि उसने मतलब खाली जगह पे जाके गिरा नहीं तो उससे आगे जाता तो बारह सौ हॉस्पिटल में गिरता तो और ज्यादा कैजुअलिटी हो सकती थी यही रेनका अभी सेफ लगता है क्या आपको नहीं सेफ तो ऐसा नहीं है मतलब पहली बार ऐसा हुआ है मतलब ज्यादातर ऐसा होता नहीं है पर वो बिल्डिंग है जो फोर्थ फ्लोर तक बनी हुई है जो है नहीं तो अभी परमिशन जैसे कि एयरपोर्ट के पास थ्री फ्लोर तक की होती है इस बार क्यों इन लोगों को फोर्थ फ्लोर तक की दी पता नहीं इसकी वजह से भी आस्था हुआ हो आप कब से यहाँ पे हो भाई मेरा जन्म इधर हुआ है तीस मैंने अपने जन्म है पहली बार ऐसा देखा तो ವಿಮಾನ ಓಡಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಂತಹ ಪೈಲಟ್ ತೆಗೆದುಕೊಂಡಂತ ನಿರ್ಣಯ ಸರಿಯಾಗಿತ್ತು ಆದರೆ ಒಂದು ವೇಳೆ ಹಿಂದೆ ಮುಂದೆ ಆಗಿದ್ರೆ ಖಂಡಿತವಾಗಿಯೂ ಸಾವಿರಾರು ಜನ ಸಾವಾಗ್ತಿತ್ತು ಅಂತ ಈ ಮನೆಯಲ್ಲಿರುವಂತಹ ವ್ಯಕ್ತಿ ಹೇಳಿರುವಂತದ್ದು ಎದುರುಗಡೆ ಬಿಲ್ಡಿಂಗ್ ನಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತ ಅಷ್ಟು ಜನ ಮೇಲ್ಗಡೆ ಇದ್ದರು ಕೆಳಗಡೆ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ಆದರೆ ನೋಡ ನೋಡ್ತಿದ್ದಂತೆ ವಿಮಾನ ಬ್ಲಾಸ್ಟ್ ಆಯಿತು ಪ್ರಯಾಣಿಕರನ್ನ ರಕ್ಷಿಸುವ ಪ್ರಯತ್ನ ನಾವು ಮಾಡಿದ್ವಿ ರಿಪಬ್ಲಿಕ್ ಮುಂದೆ ದುರಂತದ ಕಥೆಯನ್ನು ಬಿಚ್ಚಿಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಸ್ಥಳೀಯ ಪೈಲಟ್ ನಿರ್ಣಯವನ್ನು ನೋಡೋಣ ದರ್ಶಿಗಳು ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ

ए, ए, दस पंद्रह फुट ऊपर ही होगा प्लेन हाँ। वहां से सीधा जा रहा था तो हमको लगा यहाँ से दौड़े तो सब यहाँ के लोग सीधे भागे यहाँ से दौड़ के नीचे उतरे तब तक प्लेन वो आगे जो चिमनी उसी लगी है वहां से टकराया टकराने के बाद वो प्ले, वो हॉस्टल पे गिर चुका था और जोर से धड़ाका हुआ था बहुत जोर से पिछले इतना नीचे देखा वो फ्लाइट हाँ हाँ दस फुट नीचे थी पहला बार देख रहे हैं तो पहली बार पहली बार आपको क्या लगा वो देखने के बाद सब भागने लगे गिरने की वो अपना आशंका हो गई क्योंकि लास्ट में इस यहाँ से भी किसी पेड़ से या कुछ टकरा है तो प्लेन पूरा यूं हो रहा था और वो गिरने के बाद कैसा था यहाँ ब्लास्ट हुआ था बहुत जोर से ब्लास्ट हुआ तो लोग भागने लगे थे बहुत जोर से धूप और वो स्मोक स्मोक बहुत भयंकर हुआ था बहुत जोर से प्लेन में ऐसा हुआ था कि जैसे गर्मी की मतलब यहाँ तक की आवाज भी घर रहा हिल गया था इतनी जोर से आवाज आई थी अंदर में वो ब्लास्ट होने के बाद कुछ टूट गया ऐसा कुछ हुआ ब्लास्ट हुआ था पूरा हिल हुआ, हुआ था था, तो हाँ, हिल की गई जैसा हाँ, हुआ और ये श्वास लेने का कुछ प्रॉब्लम हो गया कुछ नहीं क्योंकि कुछ खुली हुई जगह थी ना सब स्मोक ऊपर ही चला गया था मतलब पायलट की एक अच्छी चीज है क्योंकि उसने मतलब खाली जगह पे जाकर गिरा नहीं तो उससे आगे जाता तो बारह सौ हॉस्पिटल में गिरता तो और ज्यादा कैजुअलिटी हो सकती थी यही रेनका अभी सेफ लगता है कि आपको नहीं सेफ तो ऐसा नहीं है कि मतलब पहली बार ऐसा हुआ है मतलब ज्यादातर ऐसा होता नहीं है पर वो बिल्डिंग है जो फोर्थ फ्लोर तक बनी हुई है जो है नहीं तो अभी परमिशन जैसे कि एयरपोर्ट के पास थ्री थ्री फ्लोर तक की होती है इस बार क्यों इन लोगों को फोर्थ फ्लोर तक की दी पता नहीं इसकी वजह से भी आस्था हुआ हो कब से यहाँ पे हो भाई मेरा जन्म ही इधर हुआ भाई लगभग तीस साल से पहला बार ऐसा हुआ तीस साल मैंने अपने जन्म पहली बार ऐसा देखा था ಆಗಿತ್ತು ಪ್ರತ್ಯಕ್ಷ ದರ್ಶಿಗಳ ಮಾತು ವಿಮಾನ ಓಡಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಂತಹ ಪೈಲಟ್ ತೆಗೆದುಕೊಂಡಂತ ನಿರ್ಣಯ ಸರಿಯಾಗಿತ್ತು ಆದ್ರೆ ಒಂದು ವೇಳೆ ಹಿಂದೆ ಮುಂದೆ ಆಗಿದ್ರೆ ಖಂಡಿತವಾಗಿಯೂ ಸಾವಿರಾರು ಜನ ಸಾವಾಗ್ತಿತ್ತು ಅಂತ ಈ ಮನೆಯಲ್ಲಿರುವಂತಹ ವ್ಯಕ್ತಿ ಹೇಳಿರುವಂತದ್ದು ಎದುರುಗಡೆ ಬಿಲ್ಡಿಂಗ್ ನಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತಹ ಅಷ್ಟು ಜನ ಮೇಲ್ಗಡೆ ಇದ್ದರು ಕೆಳಗಡೆ ಬಂದೆ